बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, का टाइम है, शाम के वक्त हम निकले हैं घूमने। इलाका आपको भी घुमा दें। हम बाइक पर जा रहे हैं। बाइक पर हम आपको ये इलाका दिखाएंगे, घुमाएंगे। नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं। ये दुकानें बन रही हैं। ये कपास की फसल जो हम आपको दिखा रहे हैं, कपास की फसल आप देखें। कपास की फसल देखने के बाद हम आगे चलेंगे, तो आगे आगे हम चलेंगे तो आगे आगे हम आपको दिखाएंगे। ये जगह हम आपको दिखा रहे हैं यार, यहाँ पर तो लुंड बिरादरी के लोग बैठे हुए थे, पता नहीं कैसे क्यों नकल मकानी करके चले गए। ये घास आप देख लें, और वो आपको दरख्त दिखाई दे रहे हैं, वो आमों के दरख्त है। आजकल आम का मौसम चल रहा है, तो से ये है आमों का बाग, और ये है हरियाली घास है, और वो आमों के दरख्त भी है। तो इस तरह भी आमों के दरख्त हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे। ये आप घास देख लें, तो ये है आमों के दरख्त है, और वो इस इलाके में, इस जगह पर बहुत सारे आमों के दरख्त हैं। उसके बाद हम आगे बढ़े तो आगे हमें मिली थी ये बकरियां। बकरियों के साथ है ये जो हम सिंधी में कहते हैं रिड, आप पता नहीं उर्दू में से क्या कहते हैं। तो ये यहाँ पर अपना चारा खा रही थी। ये यहाँ पर जंगल में थी और यहाँ पर चल रही थी, अपना चारा खा रही थी। तो हमने सोचा हम आपको ये भी दिखा दें कि गांव के लोग कैसे इन्हें चारा खिलाते हैं, कैसे जंगल में लेकर जाते हैं, फिर कैसे वहाँ पर उन्हें छोड़ते हैं, फिर ये कैसे अपना पेट भरती हैं। तो आप चेक कर लें और आप देख लें कि कैसे ये जंगल में अपनी पेट पूजा कर रही हैं। इनमें से कुछ बकरियां हैं, बाकी कुछ रिड भी हैं। हम तो सिंधी में रिड ही कहते हैं, आप उर्दू में मुझे तो पता नहीं क्या कहते हो। तो चलो हम गांव का जो मंजर है, गांव का जो माहौल है, हम आप भूसा कहते हैं या कुछ और, वो भी पड़ा हुआ है। वो कुप बने हुए हैं, सांप से बचने के लिए उन्हें इस तरह से रख कर ढाप दिया जाता है। तो आप इन बकरियों को और रिडों को देख लें। को दिखा रहे हैं, आप अच्छी तरह से इन्हें देख लें कि किस तरह से ये अपने पेट की पूजा कर रही हैं। और साथ साथ में वो जो बो है ना, जिसे आप शायद